हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग। मैं आपका दोस्त इस चैनल का होस्ट सुनील कुमार आपके अपने यूट्यूब चैनल एसके ट्रिकी पाठशाला में स्वागत करता हूं। बहुत सारे दोस्तों का एक ही कमेंट बार बार मेरे व्हाट्सएप पे आ रहा है कि सर इंस्टीट्यूट बंद है कोरोना की वजह से, कैसे टाइपिंग करें। तो आप यह वीडियो सिर्फ आपके लिए ही है, क्योंकि अब कंप्यूटर की आवश्यकता नहीं है टाइपिंग करने के लिए। टाइपिंग करने के लिए आपका मोबाइल फोन ही काफी है। आप घर बैठे अपने मोबाइल फोन से टाइपिंग आसानी से और बहुत सुलभ ढंग से कर सकते हैं। यह वीडियो लास्ट तक बने। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे नम्र निवेदन है कि आप जल्द जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में बेल आइकन उसको प्रेस कर लें। चलिए वीडियो शुरू करेगा। कट ऑफ पे हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें कुछ मेरे प्यारे मित्र, उनका एक कमेंट आया था कि आप बिहार एसएससी का एग्जाम नहीं दिए हैं। तो मैं उन मित्रों के लिए मैं अपना एडमिट कार्ड दिखाना चाहता हूँ कि मैं बिहार एसएससी का भी एग्जाम दिया हूँ और मेंस भी क्वालिफाई। तो दोस्तों, ये रहा मेरा एडमिट कार्ड, जिससे आप लोग को पता चला। मैं प्रूफ के तौर पर लाया हूँ कि मैं भी बिहार एसएससी का कैंडिडेट हूँ। ठीक है, समय बर्बाद न करते हुए आपको सीधे अपने मोबाइल स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ, जहाँ से आपको टाइपिंग के बारे में भी अच्छा से जानकारी मिल सके। दोस्तों, टाइपिंग के लिए सर्वप्रथम आपको एक कीपैड की आवश्यकता होगी। ये रहा मेरा कीपैड। कीपैड के साथ साथ में और एक मोबाइल रखने के लिए भी आप रख सकते हैं, जिससे आप लोग मोबाइल लगाकर टाइपिंग करें। और साथ साथ एक ओटीजी की भी आवश्यकता पड़ेगी। ये रहा ओटीजी की भी आवश्यकता पड़ेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टाइपिंग। सबसे पहले अपने मोबाइल पे आना है। मोबाइल पे आने के बाद आपको ऊपर से नीचे आना है और यहाँ सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग पे जाना है। एडिशनल सेटिंग पे आने के बाद यहाँ ओटीजी कनेक्शन है, इसको ओपन कर देना है, इसको ऑन कर देना है। ओटीजी कनेक्शन ऑन होते ही आपको अब बैक आ जाना है और यहाँ से ऊपर से जो रोटेशन है, ऑटो रोटेशन, इस पर ओके कर देना, जिससे कि आपका स्क्रीन रोटेट हो जाए। और अब इसमें ओटीजी लगाना है। ओटीजी ऐसे लगा लेना है। अब यहाँ पे क्रोम पे आना है। क्रोम आना है। क्रोम यहाँ पे लिखना है फ्री ऑनलाइन टाइपिंग स्पीड। क्या लिखना है? फ्री ऑनलाइन। देखिए मेरे पे आ गया फ्री ऑनलाइन टाइपिंग स्पीड। आपको बस एक लिखना है, फ्री ऑनलाइन टाइपिंग स्पीड, और यहाँ से ओके कर देना है। जैसे ही ओके करेंगे, यहाँ पे आपको डेस्कटॉप साइट कर लेना है। डेस्कटॉप साइट करने के बाद यहाँ ऊपर वाले ऑप्शन पे आना है, फ्री ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट, इसको ओके कर देना है। बस यहाँ से ओपन हो गया। यहाँ दोस्तों, यहाँ से जितना देर आपको करना है उतना देर का यहाँ से आप टाइम सेट कर सकते हैं अपने ढंग से। 30 सेकंड, 1 मिनट, 2 मिनट, 3 मिनट, 5 मिनट। मैं 5 मिनट का करके दिखा रहा हूँ आपको। चलिए, हम वीडियो बड़ा ना हो जाए इसके लिए 2 ही मिनट का हम करके दिखाएंगे। चलिए, इस वीडियो में बने रहे लास्ट तक। कैसे स्पीड बरकरार रहना है ये भी हम बताएंगे। वंस ओपन ATI FOX was STUCKET 4QUITAWHILLEATWNDERED SKED the FOX WHAT he was doing DOWN in the WEWN। तो दोस्तों, ऐसे करके आप
टाइपिंग स्पीड भी आप चेक कर सकते हैं और ये अपना स्पीड बढ़ा भी सकते हैं। अब मैं आप लोगों को बता रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा स्पीड उतना नहीं दे पा रहा हूँ। 2 मिनट का लगाया हूँ, इसलिए आप लोग अपना टाइपिंग खुद टेस्ट कर लें। आप लोग यह ज़रूर करें क्योंकि लाइव का सवाल है, सब लोग लगे रहें। और एक्यूरेसी पर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, एक्यूरेसी कम नहीं होना चाहिए। यहाँ आपको एक्यूरेसी भी शो हो रहा होगा। ध्यान से करें। तो वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए नमस्कार।